Good evening everyone, a very good evening to all of you. I hope you people are fine and doing fantastic. So, welcome back to your very own YouTube channel, Unacademy Gate METIXE. कैसे हैं आप सभी, कैसे हैं आप सभी, कैसे हैं आप सभी. So, very good evening Suraj, Rahul, Ritik, Chandan, very good evening. Thank you for asking about my health. I am feeling good. Yes, Re Baba. Yes. So, welcome everyone to the 17th lecture. To the 17th lecture under the series of Manufacturing in the Gate 2022 K2K batch. I am Manish Mishra and today I am about to bring Cutting Velocity and Shear Angle chapter, or I would say Cutting Velocity and Shear Angle topic, and in today's class I will cover half of the topic and the rest half I will cover tomorrow, because this is a big topic and it will take some time to cover this. ठीक है ना? तो चलिए बिना किसी देरी के सेशन की शुरुआत करते हैं. For those who not know me, let me just introduce myself. My name is Manish Mishra. I secured an already rank of 568 in GATE 2015, and since then I am teaching for GATE and ESE. I have a cumulative experience of more than 6 years now in this field, and the subjects that I primarily take are manufacturing, industrial OR, as well as material science. So with that note, my dear friends, I will be starting this lecture without wasting any time at all. So let's just straight away jump into the section where we have left the class yesterday. The last class we started with the metal cutting process, and I explained to you that there are two types of metal cutting process. One is orthogonal, one is oblique. If the cutting velocity vector is perpendicular to the cutting edge, then we say that the cutting that we perform is orthogonal cutting operation, and orthogonal cutting operation is only in our syllabus. We do not have to worry at all about the oblique cutting geometry. So my dear Munna, yesterday we looked into the mechanism of chip formation, where I have explained this diagram to you, and today I am going to go one step further and do everything in detail, explain everything in detail. I will try to derive certain relations which will be useful for you guys in order to solve numericals. Sir, tomorrow please plan car series. I became addicted. Karthikeyan, the thing about car series is that those videos, they need certain time so that I can create such content, yeah? And I have to think about those creative short videos also, those 1 minute, less than 1 minute short videos which can create the hype about those car explained series videos. So car explained takes time, so it is an alternate day series, yeah? I am trying to bring about better and better content. So पहले तो टॉपिक सोचो, फिर वो टॉपिक पे रिसर्च, देन उस पे प्रेजेंटेशन, देन उस पे वीडियो क्लिपिंग्स, फिर उनकी एडिटिंग, देन इवेंट क्रिएशन, थंबनेल, है ना. लाइक देयर आर लॉट ऑफ थिंग दैट गोज बिहाइंड. बहुत सारी चीजें करनी पड़ती हैं बेटा पीछे, तब जाके वो कंटेंट निकल कर आता है. ठीक है ना. चलो रे बाबा चालू किया जाए. अच्छा सुनो, जल्दी से सेशन को कर दो शेयर और लाइक बटन तो तोड़ दो. तो तोड़ दो बेटा, लाइक बटन तो तोड़ दो. और चलो यार मैं चालू करता हूं. ठीक है ना. चलो यार मैं चालू करता हूं. सो गाइस, नाउ लेट अस लुक एट दिस फिगर, एंड विद द हेल्प ऑफ दिस फिगर टुडे आई एम अबाउट टू एक्सप्लेन यू गाइस अ लॉट ऑफ थिंग. सो गाइस, Let us first understand that this distance here, is the uncut chip thickness. I am going to write this as T1. This is the uncut chip thickness. मशीनिंग करने से पहले मैंने अपने टूल को जहां पर अलाइन किया था, एंड आई अज्यूम्ड दैट दिस इज द थिकनेस ऑफ द चिप दैट आई एम गोइंग टू गेट. दिस इज दैट चिप थिकनेस.
Now, my dear Munna, मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना. My dear Munna, मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना. If I will find the thickness of the chip, the actual thickness of the chip, this is going to be turned out as T2. ये मेरे को मिलेगा T2. Now, in the last class, I explained कि अगर मैं cutting edge से एक ऐसा normal ले लूँगा, just like this, तो नॉर्मल से रेक फेस के ऊपर जो एंगल आएगा, दिस एंगल इज डिनोटेड बाय अल्फा एंड आई एम गोइंग टू राइट दिस एंगल एज द रेक एंगल. इसको मैं कहूंगा रेक एंगल. आई होप यू पीपल आर गेटिंग माय पॉइंट. नाउ माय डियर मुन्ना, मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना. आई एम गोइंग टू यूज अ प्लेन. मैं एक प्लेन लेता हूं. लेट्स से दिस इज दैट प्लेन एंड आई एम गोइंग टू नेम दिस प्लेन एज MN. मैं इस प्लेन का नाम दे देता हूं MN. मैं इस प्लेन को कहूंगा शियर प्लेन. MN इज द शियर प्लेन. अच्छा, ये वाला मेरा टूल है. दिस इज अवर टूल. ये तो अपन जानते ही हैं. And this is our workpiece. ये हमारा workpiece है. ये भी हम लोग जानते हैं. Now, my dear Munna, मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना. The angle at which this shear plane is inclined with respect to the direction of the cutting velocity vector. अरे टूल जिस दिशा में मूव कर रहा है, वो ये वाली दिशा है. अरे ये जो ग्रीन कलर से मैंने अभी मार्क कर दिया, टूल जिस दिशा में मूव कर रहा है वो ये वाली दिशा है. सो इस वाले प्लेन से ये MN वाली प्लेन जितना एंगल बना रही है, आई एम गोइंग टू रिप्रेजेंट दैट विद अ फाई. लेट मी यूज अनदर कलर. आई एम गोइंग टू रिप्रेजेंट दैट विद अ फाई एंड दिस फाई, माय डियर मुन्ना, is called as shear angle. इस phi को मैं कहूंगा shear angle. ठीक है ना? अभी सुनते चलिएगा. देखो, कल भी सारा चीजें यही कुछ था, है ना? Yesterday also everything was very similar. ये बस 3D है, अभी पीछे 2D में काम चल रहा है. So guys, basically this is our tool. ये अपना tool है और ये अपना workpiece है. Tool जितने हाइट पे अपने यहां पर लगाया गया है, दैट इज द अनकट चिप थिकनेस T0, और जो एक्चुअली में कट के निकला है वो है TC. अच्छा, नॉर्मल कटिंग एज से जो मैंने डाला, क्या डाला? अरे सर, दिखा भी डालो सर. ये जो नॉर्मल मैंने डाला अपने कटिंग एज से, और यहां से जो ये वाला जो एंगल है, रेक फेस के ऊपर का जो एंगल है, ये एंगल है रेक एंगल. एंड माय डियर मुन्ना, मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना. कैन यू सी दिस प्लेन पर्टिकुलर प्लेन? अरे यार, तुम लोगों को तो कुछ दिखता ही नहीं है यार. लो, तुम लोगों को मोटा मोटा करके दिखाता हूं. देखो, ये ऐसा, और ये पूरा 3D में होगा ना, ऐसा करके, समथिंग लाइक दिस. ये वाला समझ रहे हो ना? अरे समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? अरे यार बोल दो यार. ये देखो, पूरा शेड कर दिया. ये देखो, पूरा एकदम स्केचिंग मार दिया हूं, पूरा कलर कर दिया. और बोलो ना यार. सो दिस प्लेन, माय डियर फ्रेंड्स, दिस प्लेन आई एम टॉकिंग अबाउट अ प्लेन इन 2D एंड इट इज लुकिंग लाइक अ लाइन. ये लाल वाली जो लाइन दिख रही है ना आपको, दिस रेड कलर लाइन, दिस इज बेसिकली दिस. लेट मी जस्ट मार्क दिस रेड कलर लाइन लाइक दिस, है ना? ये वाला है, ये ब्लू वाला है. प्लेन है ना, वो प्लेन है. प्लेन मतलब कैसा? अरे सर, प्लेन मतलब कैसा होगा सर? अरे सर, सर प्लेन कैसा होगा सर? सर प्लेन विल बी लाइक अ पेपर ना. प्लेन तो पेपर की तरह होता है ना, ऐसा पेपर की तरह. प्लेन ये है ना, प्लेन ये है. लेकिन इस प्लेन को अगर ऐसे करके देखूंगा तो लाइन दिखेगा ना ऐसा. कैमरे में क्या दिख रहा है पता नहीं मेरे को अभी. मैं चाह रहा हूं कि ये आपको एक लाइन दिखे. यहां से ऐसा देखोगे तो एक लाइन दिखेगा ना. So basically, I am showing this with the help of a line in the 2D figure, whereas this is a plane, है ना? अब आप पूछोगे सर, ये shear plane क्या है सर?
अब आप लोग पूछोगे सर ये शियर प्लेन क्या है, तो मैं बोलूंगा देखो मान लो कि ये आपका टूल है, ये आपकी वर्कपीस है और आप लोग ऐसे मशीनिंग कर रहे हो, यू गाइस आर परफॉर्मिंग द मशीनिंग लाइक दिस। सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन हियर इज कि एक प्लेन है जो कि इस तरीके से कुछ है, इस तरीके से कुछ है, ऐसा एक प्लेन कुछ ऐसा है, फाई एंगल पे इंक्लाइन है, ये वाला एंगल फाई है, उस एंगल को शियर एंगल बोल रहे हैं। और इस प्लेन को एक टीवी स्क्रीन की तरह समझो, जस्ट इमेजिन दिस प्लेन एज अ टीवी स्क्रीन, इस प्लेन को एक टीवी स्क्रीन की तरह इमेजिन किया जाए और हो क्या रहा है, अबे इस टीवी स्क्रीन से चिप बाहर आ रहा है, इस टीवी स्क्रीन से चिप बाहर आ रहा है। सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन हियर इज कि दिस स्क्रीन दैट आई हैव मार्क्ड हियर इन ब्लू कलर, कैन यू सी दिस, कैन यू सी दिस स्क्रीन दैट आई हैव मार्क्ड हियर इन ब्लू कलर, माय डियर मुन्ना इस स्क्रीन से ये चिप बाहर निकल के आ रहा है, कैन यू से कि ये चिप जो है उस टीवी स्क्रीन जो ब्लू कलर की स्क्रीन है उसी से बाहर निकल के आ रहा है। सो शियर प्लेन इज बेसिकली दैट प्लेन फ्रॉम विच इट अपियर्स दैट द चिप इज कमिंग आउट, शियर प्लेन वो प्लेन है जहां से ऐसा अपियर होता है कि चिप बाहर आ रहा है माय डियर मुन्ना, ठीक है ना, सुनते चलिएगा सुनते चलिएगा सुनते चलिएगा सुनते चलिएगा। सो अब आप लोग मेरे ख्याल से ये समझ गए हैं कि अल्फा क्या होता है, अब आप लोग ये समझ गए हैं कि अल्फा क्या होता है, अल्फा तो रेक एंगल है, अल्फा तो क्या है, अल्फा तो रेक एंगल है, सुनते चलिएगा बस मेरी बात को, सुनते चलिएगा बस मेरी बात को। अब अगर मैं आपसे कुछ बेसिक सी बातें पूछूं, इफ आई विल आस्क सम वेरी वेरी बेसिक बेसिक थिंग्स टू यू, व्हाट इज T1? अरे सर अभी तो आपने पढ़ाया सर, सर T1 इज द अनकट चिप थिकनेस, T1 तो सर आपके ऊपर डिपेंड करेगा, अगर आपको वर्कपीस को 5mm काटना है तो आप T1 जो है टूल को जो है 5mm नीचे रख लोगे, आपको 10mm काटना है तो सर आप 10mm रख लोगे, वो तो आपकी श्रद्धा इच्छा पे है, यस और नो। T2 तो सर कट चिप थिकनेस है, T2 तो कट चिप थिकनेस है, कल सर आपने अपने को हम लोगों को साफ साफ पढ़ा दिया था सर, आप बहुत अच्छा पढ़ा देते हैं सर, कि आपने बोल दिया था कि T2 जो है वो हमेशा T1 से बड़ा होगा, द कट चिप थिकनेस इज ऑलवेज ग्रेटर देन द अनकट चिप थिकनेस, बट द क्वेश्चन इज व्हाई, the question is why, the question is why, because my dear Munna, when you are using a cutting tool, the cutting edge of the cutting tool also has some thickness, jo cutting tool hota hai uski jo cutting edge hoti hai uski bhi kuch na kuch thickness hoti hai, halanki bahut kam hoti hai, although that thickness is very very less, but yes the cutting edge has some thickness। और ऐसे में अगर मैं टूल को कटिंग एज वर्कपीस के ऊपर चलाऊंगा, मशीनिंग करूंगा, तो मैंने अगर सोच के रखा है कि भैया 5mm का छिलका निकलेगा, 5mm की मोटाई का, 5mm की थिकनेस का चिप निकलेगा, तो रियलिटी ये है कि कटिंग एज की थिकनेस की वजह से द चिप गेट्स बिट थिकर, थोड़ा सा थिक हो जाता है। देर आर अदर रीजंस ऑल्सो व्हेन द कटिंग टेक प्लेस। अरे कभी आप लोगों ने आम काट के खाया है क्या, आम का छिलका कभी छीला है, हैव यू एवर ट्राइड टू पील द स्किन ऑफ द मैंगो? अरे यार नहीं खाया क्या, अबे आम नहीं खाए गए, आम आदमी नहीं हो क्या, सुनो मेरी बात को ध्यान से, अगर आपने कभी आम को ऐसे छील के खाने की कोशिश की होगी ना, तो आपने नोटिस किया होगा जब आपने चाकू को आम के ऊपर ऐसा धीरे से ऐसा हल्लू से चलाते हो ना, तो आम का छिलका एकदम स्मूथली कट के निकलता है, और वही अगर आपने चाकू को जरा सा तेज चला दिया या छिलके को जरा सा ड्रैग कर दिया, तो यू कैन सी कि वर्कपीस का भी कुछ मटेरियल ऐसा खींच के निकल आता है। कार्तिकेन गौरव ऋतिक इज सेइंग दैट द वीडियो इज बफरिंग, आर अदर्स ऑल्सो फेसिंग द सेम इशू, क्या बाकी लोग भी सेम इशू फेस कर रहे हैं क्या? अरे यार हम्म,
चलिए आई थिंक इट इज ओके नाउ, आई थिंक इट इज ओके नाउ, है ना एवरीवन, प्लीज टेल मी इज एवरीथिंग ओके और इज द वीडियो स्टिल बफरिंग, बताओ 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 बताओ, ओके ओके यार, ओके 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 ओके, अच्छा सुनो मेरी बात को, सुनो मेरी बात को, सुनो मेरी बात को, सुनो मेरी बात, मेरी बात को सुनो, मेरी बात को सुनो, आई वॉज एक्सप्लेनिंग, यू पीपल हैव ईटन मैंगो, यू पीपल मस्ट हैव ट्राइड समवेयर इन योर लाइफ, ट्राइड टू यूज अ नाइफ एंड पील आउट द स्किन ऑफ द मैंगो, अबे मैंगो को छील के खाने की कोशिश की होगी आपने, सो यू मस्ट हैव नोटिस व्हेन वी यूज द नाइफ वेरी स्लोली, है ना, द स्किन गेट्स पील्ड ऑफ वेरी स्मूथली, एकदम स्मूथ पीलिंग, बट व्हेन वी यूज द नाइफ वेरी फास्ट द स्किन ऑफ द मैंगो इट गेट्स पील्ड ऑफ एंड व्हाट वी सी इज दैट सम पोर्शन ऑफ द वर्क पीस द मैंगो इट गेट्स स्टिक टू द चिप, इट गेट्स स्टिक टू द पील्ड स्किन ऑफ द मैंगो, अरे मैंगो के छिलके में कुछ आम ऐसा लग के निकल के बाहर आ जाता है. So basically guys, when we try to machine off any surface na, workpiece ka kuch portion bhi aisa, workpiece ka kuch portion bhi aisa, khich ke chip ke saath nikal jata hai. Some portion of the workpiece gets taken off by the chip. And due to this, the thickness of the chip will increase. मैं सोच के चला था कि 5 mm मिलेगा, बट असल पे क्या हुआ, कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल निकल गया एंड इन रियलिटी आई ऑब्टेन अ चिप विच इज बिट थिकर, 5.1 mm मिल गया. आई होप यू पीपल आर गेटिंग माई पॉइंट, आई होप यू पीपल आर गेटिंग माई पॉइंट. सुनिए सुनिए, अरे मैंगो आने वाला है यार, सैन्यूल मैंगो आने वाला है, खूब जमेगा जम्बिल बैठेंगे आप मैं और मैंगो. सुनो मेरी बात को ध्यान, सुनो मेरी बात को ध्यान सुनो. सो अभी देखो क्या क्या हो गया, अभी देखो क्या क्या हो गया, अभी हो ये गया, अभी हो ये गया कि सर T1 तो सर अनकट चिप थिकनेस है, T2 सर कट चिप थिकनेस है, फाई को तो सर आपने शियर एंगल बोल दिया, MN को सर आपने शियर प्लेन बोल दिया, अल्फा को आपने रेक एंगल बोल दिया, अब सर ये क्या मुसीबत है सर, व्हाट इज दिस विड्थ ऑफ चिप, अरे यार तुम लोगों को सब कुछ समझाना पड़ेगा, अरे ये क्या है, बच्चे की जान लेगा क्या, ये क्या है, अरे सर यही तो विड्थ ऑफ चिप है सर, यही तो सर विड्थ ऑफ चिप है W, अरे नहीं है क्या, अरे माई डियर मुन्ना मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना, यही तो है ना विड्थ ऑफ चिप, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा, अरे सर यहाँ पर भी तो सर ये चिप की कुछ ना कुछ ऐसे मोटाई होगी, यहाँ पर भी तो सर ऐसे चिप की कुछ ना कुछ मोटाई होगी, एंड दैट विल बी द विड्थ ऑफ चिप. तो टू डायमेंशनल फिगर में आई एम नॉट गोइंग टू शो यू गाइस व्हाट इज द विड्थ ऑफ चिप, मैं टू डायमेंशनल फिगर में आपको विड्थ ऑफ चिप शो नहीं कर रहा, कल की क्लास में मैंने आपको क्लियर कट समझाया था, कल की क्लास में मैंने आपको क्लियर कट समझाया था वो 10 mm 50 mm वाला एग्जांपल देकर कि भैया विड्थ ऑफ चिप कटिंग एज की विड्थ और जॉब की विड्थ दोनों में से जो कम होगा विच एवर विल बी द लेसर ऑफ द विड्थ ऑफ द टू द विड्थ ऑफ द कटिंग एज और द विड्थ ऑफ द टूल और द वर्क पीस दैट इज गोइंग टू बी द विड्थ ऑफ चिप, वही आपके छिलके चौड़ाई मतलब विड्थ, मोटाई मतलब थिकनेस, तो थिकनेस तो वेरी कर रही है, थिकनेस आपने मान के चला था T1 पर थिकनेस मिला है T2, सो आई होप माय डियर मुन्ना यू ऑल आर गेटिंग माय पॉइंट एंड यू मस्ट हैव अंडरस्टूड व्हाट इज W दैट इज द विड्थ ऑफ चिप. नाउ दिस इज द बेसिक ज्योमेट्री दैट इज गेटिंग हैपेंड, ये एकदम बेसिक सी घटना घट रही है, एकदम बेसिक सी घटना है ना, आई नो दैट दिस एंगल इज अल्फा, ये वाला एंगल अल्फा है, I know that this angle here is phi. ये वाला angle आपका phi है, है ना? So guys, just using the tool geometry, ये वाला T1 हो गया, and this diagonal here, ये वाला diagonal, ये diagonal जो है,
दिस इज योर T2, ये तो आपका T2 हो गया, पैरेलल है ना भैया, ये वाला लाइन और ये वाला लाइन पैरेलल है ना भैया, तो ये तो आपका T2 हो गया, ठीक है ना, समझ रहे हो मेरी बात को, सो T1 T2 मिल गया, सब एंगल वेंगल मिल गए, तो यहां से जब सॉल्व किया जाता है, जब यहां से सॉल्व किया जाता है तो वी गेट दिस रिलेशन। ये रिलेशन एक ज्योमेट्रिकल रिलेशन है, ऊपर जो ट्राइंगल है उस ट्राइंगल को ही सॉल्व करके आई है, पर मैं आपको सीरियसली बताऊं, देयर इज नो नीड टू अंडरस्टैंड कि ये रिलेशन कहां से आई, इस बात को जानने की कोई जरूरत नहीं है, नो नीड एट ऑल टू अंडरस्टैंड फ्रॉम वेयर दिस रिलेशन केम फ्रॉम, जबकि मैंने आपको बता दिया कि ये जो ट्राइंगल है मैंने इस ट्राइंगल को सॉल्व किया है और ट्राइंगल में अल्फा फाई T1 T2 है, तो मैंने यहाँ पे जब tan phi कैलकुलेट किया इस राइट एंगल ट्राइंगल में, सो आई एम विल बी गेटिंग दिस रिलेशन, मेरे को ये वाला रिलेशन मिलेगा। तो ये रिलेशन को बस आप ध्यान में रख लीजिए, इट इज अ ज्योमेट्रिकल रिलेशन, इसका प्रॉपर प्रूफ इस ट्राइंगल से आप कर सकते हैं, आई एम नॉट गोइंग टू डू दैट प्रूफ, क्योंकि उस प्रूफ को करने से अपने को कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला। सो गाइस जस्ट रिमेंबर दिस रिलेशन दैट tan phi इज इक्वल टू r cos alpha by 1 minus r sin alpha, tan phi क्या है r cos alpha by 1 minus r sin alpha, and my dear मुन्ना मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना, r is nothing but the ratio of T1 upon T2, r is nothing but the ratio of T1 upon T2 and r is known as the chip thickness ratio, r को अपन कहते हैं chip thickness ratio, हरिति बता दो रहा हूं, r का मतलब है chip thickness ratio that is T1 by T2, r is nothing but the chip thickness ratio that is T1 by T2, the thickness of the chip before cutting divided by the thickness of the thick after cutting, अब मेरी बात को जरा ध्यान से सुनिएगा, अब मेरी बात को जरा ध्यान से सुनिएगा, मेरी बात को जरा ध्यान से सुनिएगा, ये जो रिलेशन यहां पर अभी आप देख रहे हैं ऑन योर कंप्यूटर स्क्रीन्स और ऑन योर मोबाइल स्क्रीन, जो ये आपको रिलेशन दिख रही है एकदम गजब सी रिलेशन, tan phi is equal to r cos alpha by 1 minus r sin alpha, this is a very very important relation, let me just write that for you, ये बात मैं आप लोगों के लिए लिख देता हूं यहां पे, this is a very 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 important relation, बहुत ही ज्यादा important relation, basically ये जो geometrical relation है इससे मैं शियर एंगल फाई की एग्जैक्ट वैल्यू फाइंड आउट कर सकता हूं, ये जो शियर एंगल की वैल्यू है, शियर एंगल क्या है भैया, अरे सर आपने अभी तो बढ़ाया सर, ये जो MN प्लेन है जो उसको आपने अभी सर बोल दिया शियर प्लेन, चलो लिख भी देता हूं तुम लोगों के लिए, तुम लोग क्या याद रखोगे, ये शियर प्लेन है, ठीक है ना, तो शियर प्लेन जिस एंगल से इंक्लाइंड है दैट एंगल माय डियर मुन्ना इज कॉल्ड एज द शियर एंगल, तो शियर एंगल निकालने के लिए मेरे को एक रिलेशन मिल गया है एंड दैट रिलेशन इज tan phi इज इक्वल टू r cos alpha by 1 minus r sin alpha, वो रिलेशन क्या है tan phi इज इक्वल टू r cos alpha by 1 minus r sin alpha, माय डियर मुन्ना मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना, ये जो रिलेशन है इस रिलेशन का यूज करके हम लोग phi की यानी कि शियर एंगल की एग्जैक्ट वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, दिस रिलेशन इज यूज्ड टू फाइंड द एग्जैक्ट वैल्यू ऑफ शियर एंगल, लेकिन जरा इस रिलेशन की रिक्वायरमेंट देखिए, जरा इस रिलेशन की रिक्वायरमेंट देखिए, इस रिलेशन की रिक्वायरमेंट है कि यू नीड टू हैव द वैल्यू ऑफ अल्फा, अब आप बोलोगे सर अल्फा क्या, अरे सर पहले ही बताया था सर आपने कि अल्फा तो सर रेक एंगल है, सुन तो चलिए मेरी बात को, फिर आप बोलोगे सर इसकी फर्दर रिक्वायरमेंट है आर की वैल्यू, अगर आर नहीं तो सर tan phi नहीं मिलेगा, तो R निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, R निकालने के लिए मेरे को T1 by T2 का इस्तेमाल करना पड़ेगा, then only I can get the value of R, अब मेरी बात को जरा ध्यान से सुनिएगा, मेरी बात को जरा ध्यान से सुनिएगा, ये rake angle कहां से मिलेगा, ये rake angle कहां से मिलेगा, from where you will get this rake angle, अरे यार तुम लोगों को सब बताना पड़ेगा, अबे rake angle मिलेगा मेरे टूल की ज्योमेट्री से, देखो यहां पे लिख देता हूं, जब अपने नोट्स बनाओगे मेरे पीडीएफ के हेल्प से या मेरे वीडियो के हेल्प से तो वहां पे नोट कर लेना, रेक एंगल कहां से मिलेगा, अबे रेक एंगल टूल ज्योमेट्री से मिलेगा, क्या होता है सर टूल ज्योमेट्री, सर व्हाट इज टूल ज्योमेट्री, सर व्हाट इज टूल ज्योमेट्री, अरे बताते हैं इतनी जल्दी भी क्या है, अबे तुम लोगों को ये वाला डायग्राम दिखाया था, अरे कल ही दिखाया था, बोलो हाँ या ना, लो जरा जूम करके फिर से दिखा देता हूं तुम लोगों को, अब देखो यहां पर ये वाला मेरा नॉर्मल है,
क्या है, ये नॉर्मल है और ये जो लाइन गई है ये मेरे रेक फेस पे गई है। तो नॉर्मल से जो रेक फेस का एंगल है दैट एंगल इज कॉल्ड एज द रेक एंगल या एंड रेक एंगल। अब मेरी बात को जरा ध्यान से सुनते चलिएगा, मेरी बात को जरा ध्यान से सुनते चलिएगा। अबे टूल कैसा भी हो, टूल कैसा भी हो, नॉर्मल डाले और रेक फेस पर अगर एंगल गिरा दिए तो माय डियर मुन्ना दिस इज योर अल्फा, दैट इज योर रेक एंगल, यही आपका अल्फा है। कैसे लिखते हैं अल्फा, ऐसा लिखो क्या, यही आपका अल्फा है और इसको कहते हैं रेक एंगल। और ये मेरे को मिल रहा है टूल ज्योमेट्री से। टूल ज्योमेट्री का मतलब क्या होता है, अगर मैंने आपको टूल दे दिया, यस कार्तिकेन आई एक्सप्लेन यू दैट देयर इज अ वेरी स्लाइट डिफरेंस, आई सेड दैट, बट नाउ आई एम नॉट गोइंग टू टॉक अबाउट दीज थिंग्स, आई विल एक्सप्लेन दैट पॉइंट ओनली व्हेन आई विल डिस्कस द टॉपिक ऑफ टूल सिग्नेचर, बिकॉज अनटिल नाउ दिस पॉइंट इज इररिलेवेंट, उसको डिस्कस करने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना, उसको डिस्कस करने का कोई मतलब नहीं है। Now please try to understand if I am saying the rake angle alpha, I obtained this rake angle, भैया हमने ये रेक एंगल ऑब्टेन किया है टूल ज्योमेट्री से। तुमको अगर ये वर्क पीस नहीं दिया गया होता, इवन इफ दे वुड नॉट हैव गिवन यू दिस वर्क पीस, यू कुड हैव यूज्ड अ नॉर्मल प्लेन फ्रॉम द कटिंग एज और वो रेक फेस से, रेक सरफेस से जिसके ऊपर से चिप गाइड करके निकलता है उससे जितना एंगल बना रहा होता, नॉर्मल रेक फेस से जितना एंगल बना रहा होता, दैट एंगल इज द रेक एंगल एंड देयरफॉर रेक एंगल इज फिक्स फॉर अ टूल। अगर मैंने आपको एक टूल दे दिया, मैंने कहा लो ये टूल है, तो आप इस टूल का मेरे को रेक एंगल बता देंगे, यू विल बी एबल टू टेल मी द रेक एंगल ऑफ दिस टूल। अब देखो मेरी बात को जरा ध्यान सुनना, मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना माय डियर मुन्ना, सुनना अल्फा तो टूल ज्योमेट्री से आ गया टी वन क्या है, अबे T1 सॉफ्टवेयर सड़ा सा, T1 क्या है भैया, अरे T1 सर अनकट चिप थिकनेस है, जहां पर आप टूल को ऐसा लगा देंगे उसी को मान लेंगे कि कटेगा तो इतना मोटा चिप निकलेगा, दैट इज योर T1। सो अगर मैं tan phi वाली रिलेशन देखूं, इफ आई विल लुक एट द रिलेशन ऑफ द tan phi, I need the value of alpha which is from the tool geometry, I need the value of r which is basically t1 by t2 and t1 is also very simple, jahan par main karunga tool ko align wahi hoga mera t1. Now everything lies down to one thing, puri ki puri kahani ek point par aakar ruk jati hai। अगर मैं इस रिलेशन का इस्तेमाल करना चाहता हूं ताकि मैं शियर एंगल फाई की वैल्यू निकाल सकूं, इफ आई वॉन्ट टू यूज दिस रिलेशन टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ शियर एंगल फाई, मेरे को चाहिए भैया T2, ये चाहिए मेरे को चाहिए ये। देखो इसको मैं ऐसा कलर कर देता हूं, लो कलर कर दिया, मेरे को ये चाहिए T2 चाहिए, T2 की चाहत है मुझे। अगर मुझे T2 मिल गया तब तो मैं शियर एंगल फाई की वैल्यू निकाल दूंगा, लेकिन अगर मुझे T2 नहीं मिल पाया, इफ आई एम नॉट एबल टू फाइंड द वैल्यू ऑफ T2, आई विल नॉट बी एबल टू यूज दिस रिलेशन टू फाइंड द वैल्यू ऑफ शियर एंगल। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर आपने इतना बकबक किया, सर एक बात बताओ ना सर, ये शियर एंगल की वैल्यू निकालनी क्यों है सर, आप इतना बोल रहे हो सर, ये तो बताओ ना सर कि आपको शियर एंगल की निकालनी क्यों है वैल्यू। अब तुम लोग सुनोगे, मैं बोलूंगा और तुम लोग सुनोगे। देखो क्या होता है, मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना माय डियर मुन्ना। जैसे ये पीस ऑफ पेपर है ना, थोड़ा छोटा कर लेता हूं, इतना बड़ा पेपर क्यों बर्बाद किया जाए, मेरे बाद में काम आ जाएगा, थोड़ा छोटा कर लेता हूं। तो मान लो ये तुम लोगों का ऐसा करके ये पीस ऑफ पेपर है, ठीक है, दिस इज अ पीस ऑफ पेपर, सुनते चलना मेरी बात को। अब क्या होता है,
मैं इस पेपर पे अगर ऐसा जोर से फोर्स लगाऊं, ये फिर से लगाऊं, ये कौन सा लोड है? Which kind of a load is this? ये कैसा लोड है? कैसा लोड है ये? सुन रहे हो मेरी बात को? ये कैसा लोड है? कैसा लोड है ये? What kind of a load is this? टेंसाइल लोड है। अरे बहुत बढ़िया यार, तुम लोग को यार एकदम देश का नाम रोशन करोगे यार, ओलंपिक ले मेडल लेकर आओगे, टेंसाइल लोड है। अब बेटा अगर मैं ये टेंसाइल लोड लगाता हूं तो ये मटेरियल देखो यहां से फट गया, ये पेपर फट गया, ये कौन सा फेलियर है? व्हाट काइंड ऑफ अ फेलियर इज दिस? कैसा फेलियर है ये? जल्दी बताओ यार, जल्दी बताओ यार, कैसा फेलियर है ये? जल्दी बताओ। नहीं बताओगे? सुनो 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 सुनो, तुम लोगों ने स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, अरे बहुत बढ़िया, अरे अबीर बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। गाइस जस्ट लुक एट द डायग्राम बिलो। अरे बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, आप सभी लोग समझ गए हैं। देखिए अगर मेरे पास एक प्लेन लैमिना है और उस प्लेन लैमिना पर ऐसा एक प्लेन लैमिना है, पीस ऑफ पेपर है, और उस पे अगर एक टेंसाइल फोर्स लगाई जाए, इफ आई अप्लाई अ टेंसाइल फोर्स, तो होता क्या है पता है? होता यह है कि एक प्लेन होती है विच इज लेट से इंक्लाइंड एट एन एंगल थीटा, ये प्लेन कुछ थीटा एंगल पे इंक्लाइंड है, और ये मटेरियल जो होता है इस थीटा एंगल वाली प्लेन से फट के निकल जाता है। द मटेरियल बेसिकली गेट्स शियर्ड ऑफ, पेपर ऐसा फट के निकल जाता है एट एन एंगल। क्यों ऐसा होता है? देखिए क्या होता है कि अगर मैं इस फोर्स को रिजोल्व करूं इस प्लेन पे, इस वाली फोर्स को इस प्लेन पे अगर मैं रिजोल्व करूं, तो दिस इज द फोर्स F, ये अपनी फोर्स F है। नाउ व्हाट हैपेंस, आई गेट टू कंपोनेंट्स ऑफ दिस फोर्सेस, एक ऐसा कंपोनेंट आ जाता है, एक ऐसा कंपोनेंट आ जाता है। नाउ दिस कंपोनेंट, लेट्स से आई मार्क दिस एज वन, आई मार्क दिस कंपोनेंट एज टू, तो बेटा जो ये सेकेंड वाला कंपोनेंट है ना, जो सेकेंड वाला कंपोनेंट है, दिस इज अलोंग द प्लेन, अलोंग द प्लेन है। अलोंग द प्लेन का मतलब क्या? देखो अगर ये पीस ऑफ पेपर है और अगर मैं इस पीस ऑफ पेपर पे एक ऐसा फोर्स लगा दूं जो कि इस वाले प्लेन के अलोंग है, इस वाली लाइन के अलोंग है, तो ये शियर करके फट जाएगा, शियर करके फेल हो जाएगा। सो बेसिकली अगर ये पीस ऑफ पेपर है और अगर मैं इस पे ऐसा फोर्स लगाता हूं, टेंसाइल लोड, टेंसाइल लोड, अरे फटना यार बेइज्जती हो रही है। मान लो मैं इस पे ऐसा लोड लगाता हूं और ये ऐसा फट जाता है, शियर फेलियर हो जाता है, तो मतलब क्या है कि इसके यहां पर ऐसा कोई फोर्स आया है, and this is basically this component number 2, ये component number 2 है। I hope you people are getting my point. Now मेरी बात को जरा ध्यान से सुनिएगा। If I say कि material पे tensile load लगाया और material जो है वो shear failure कर गया, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है कि भैया ये वाला जो मटेरियल है इसकी जो शियर स्ट्रेंथ रही होगी, सपोज लेट्स से फॉर एन एग्जांपल आपको समझाने के लिए, इसकी शियर स्ट्रेंथ थी 200 मेगा पास्कल और इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ थी 500 मेगा पास्कल, तो मटेरियल इसके पहले की 500 मेगा पास्कल की टेंसाइल स्ट्रेंथ पेयर कर पाता, पैदा कर पाता, इंड्यूस कर पाता, मटेरियल के अंदर एक प्लेन थी। कौन सी प्लेन थी? अरे नाम दे दो इस प्लेन का, एमएन प्लेन थी। मटेरियल के अंदर एक एमएन प्लेन थी, वो एमएन वाली प्लेन जो है उस प्लेन पे मटेरियल का पहले ही शियर फेलियर हो गया। मटेरियल की जो स्ट्रेसेस थी, मटेरियल की जो शियर स्ट्रेसेस थी वो 200 मेगा पास्कल को एक्सीड कर गई और मटेरियल वहां से फट के निकल गया, शियर फेलियर हो गया। समझ में आ रही मेरी बात?
समझ में आ रही मेरी बात, समझ में आ रही मेरी बात, समझ में आ रही मेरी बात। नाउ अब जरा सा इधर देखते हैं, अब जरा सा पीछे चलते हैं, पुरानी यादें ताजा करते हैं, जरा सा मैं इसको इरेज कर दूं सब चीजों को। मेरी बात को जरा ध्यान से सुनिए, अगर इस कटिंग टूल को आप ध्यान से देखेंगे, जस्ट लुक एट दिस कटिंग टूल, है ना, इस कटिंग टूल को जरा ध्यान से देखिए। मैं इस कटिंग टूल से इस डायरेक्शन में एक फोर्स लगाऊंगा। लेट्स से दैट फोर्स इज द कटिंग फोर्स FC। इस फोर्स को मैं कहूंगा कि ये कटिंग फोर्स FC है। अब ये जो कटिंग फोर्स FC है, चलो तुम लोगों को थोड़ा और पीछे ले जाता हूं, तुम्हारी और यादें ताजा करवाता हूं। तुम ये वाला डायग्राम देखो, ये टूल जो है यहां पर ये इस वर्कपीस पे इस दिशा में एक फोर्स लगाएगा। लेट्स से दैट फोर्स इज द कटिंग फोर्स। अब ये जो फोर्स है दिस फोर्स दैट आई एम टॉकिंग अबाउट, इस फोर्स का एप्लीकेशन कैसा है, इस फोर्स का एप्लीकेशन कैसा है, टेंसाइल, कंप्रेसिव, शियर, कैसा फोर्स है ये? कम ऑन टेल मी एवरीवन, जल्दी से बताओ मेरे को, व्हाट काइंड ऑफ अ फोर्स इज दिस? टेंसाइल फोर्स, कंप्रेसिव फोर्स, शियर फोर्स, कैसा फोर्स है ये? सोच के बताओ, कोई जल्दी नहीं है, आराम से सोचो। अरे ये मेरा वर्कपीस है, ये मेरा टूल है, और मैं ऐसा टूल के कटिंग एज से ऐसा फोर्स लगाऊंगा, ये कौन सा फोर्स है, ये फोर्स क्या कर रहा है? अरे बहुत बढ़िया कार्तिकेन, एक्सीलेंट एक्सीलेंट एक्सीलेंट, क्या यार अभीर, क्या यार गौरव, व्हाट आर यू गाइस डूइंग? अरे टूल जो है वर्कपीस पे कैसा फोर्स लगा रहा है, अबे कंप्रेसिव फोर्स लगा रहा है यार, कंप्रेसिव फोर्स लगा रहा है। मैं इस प्लेन लैमिना पे कैसा फोर्स लगा रहा हूं, अरे मैं टेंसाइल फोर्स लगा रहा हूं। टूल, ये मेरा टूल है, ये मेरा वर्क पीस है, मैं इसके कटिंग एज से कैसा फोर्स लगा रहा हूं, मैं क्या कर रहा हूं यहां पे, क्या कर रहा हूं मैं यहां पे, मैं तो दबा रहा हूं, आई एम ट्राइंग टू कंप्रेस। अरे यार कितने लोगों को नहीं समझ में आया, हाउ मेनी ऑफ यू आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड दिस वेरी बेसिक थिंग, कि आई एम अप्लाइंग अ कॉम्प्रेसिव फोर्स। अभी सुनो मेरी बात को, सुनते रहना, जो सुनेगा उसको समझ में आ जाएगा। अब मेरी बात को जरा ध्यान से सुनिएगा, मैंने अभी क्या बोला कि भैया हमने तो यहां कहीं पे टेंसाइल फोर्स लगाया था, बट मटेरियल कहीं और पे ही, किसी और ही प्लेन पे, जिसका नाम था MN प्लेन, जो कि थीटा एंगल पे इंक्लाइन थी, मटेरियल वहां से शियर फेल हो गया, वहां से फट के निकल गया। सो गाइस बेसिकली द सेम थिंग इज गोइंग ऑन हियर, सेम चीज हो रही है, आपने कंप्रेसिव फोर्स लगाया बट एक्चुअली में मटेरियल जो है वो इस वाली प्लेन, ये जो मेरी प्लेन है, जो मेरी MN प्लेन है, मैं लिखता हूं ना ध्यान से देखते चलिएगा, जो मेरी MN प्लेन है, जो कि फाई एंगल पे इंक्लाइंड है, कौन से एंगल पे इंक्लाइंड है, फाई एंगल पे इंक्लाइंड है, मेरा मटेरियल वहां से फट गया और शियर फेलियर होके चिप बन के निकलने लगा, शियर फेलियर होके चिप बन के निकलने लगा। आई होप यू पीपल आर गेटिंग माई पॉइंट। समझ में आ रही है मेरी बात। सो गाइस बेसिकली इफ वी लुक इनटू दिस सेक्शन हियर, अगर मैं यहां पे देखूंगा तो ये वाली जो फोर्स है, दिस इज अ कॉम्प्रेसिव फोर्स, लेट्स से दिस इज FC कटिंग फोर्स, द कटिंग फोर्स इज अ कॉम्प्रेसिव फोर्स, बट बिकॉज द चिप इज गेटिंग फॉर्म्ड ऑन दिस प्लेन, चिप ये वाली प्लेन पे फॉर्म हो रहा है, which is inclined at an angle phi, ये phi angle पे inclined है,
तो माय डियर मुन्ना इस वाली प्लेन पे भी तो कोई फोर्स आई होगी, इस वाली प्लेन पे भी तो कोई फोर्स का कंपोनेंट आया होगा. लेट से दैट कंपोनेंट ऑफ द फोर्स इज कॉल्ड एज द शियर फोर्स. Let's say that component of the force is called as the shear force. अरे जैसे कि यहाँ पे ये जो two वाला component है जो कि इस plane के along है, अबे ये भी तो shear force ही है और ये वाला तो normal force है. I hope you people are getting my point. तो जब आप टेंसाइल लोड लगाते हैं तो किसी एक इंक्लाइंड प्लेन पे एक नॉर्मल फोर्स आ जाता है और एक शियर फोर्स आ जाता है. समझ में आ रही मेरी बात. सो गाइस, इफ वी लुक एट दिस डायग्राम प्रॉपरली, अगर इस डायग्राम को देखेंगे तो शियर प्लेन पे एक शियर फोर्स आती है, शियर प्लेन पे एक शियर फोर्स आती है. सुनते चलिएगा मेरी बात को जरा ध्यान से, सुनते चलिएगा मेरी बात को जरा ध्यान से. मैं मार्क करता हूं आप लोगों के लिए. ये दिस फोर्स इज द शियर फोर्स. ये वाली ही फोर्स कौन सी फोर्स है? शियर फोर्स है. सुनते चलिएगा. नाउ वी नो दैट shear stress is equal to shear force upon shear area. अपने को पता है shear stress बराबर shear force upon shear area. अच्छा सर, ये shear force क्या होता है सर? अरे shear force जो अपने प्लेन पे आया, जो अपने प्लेन के अलॉन्ग लगा, मैंने यहां से पेपर फाड़ना था तो ऐसा करके जो फोर्स लगाया, ये जो इसके अलॉन्ग जो फोर्स लगाया, दैट इज द शियर फोर्स. सर व्हाट इज द शियर एरिया? सर शियर एरिया क्या होता है? अबे जो एरिया फटा, जिस एरिया की फटी वो एरिया शियर एरिया. सर यहां पे बताइए सर शियर एरिया क्या होगा? अबे ये देख, ध्यान से देख, ये देख शेड कर रहा हूं, दिख रहा है ना? ये वाला एरिया नीचे की तरफ में भी तो वही एरिया है. ये वाला एरिया, नीचे वाला एरिया, ये जो रेक्टेंगल फॉर्म हो रहा है, समझ में आ रहा है क्या? आई होप यू पीपल आर गेटिंग माय पॉइंट. आई होप यू पीपल आर गेटिंग माय पॉइंट. सो अब ये वाला जो लाल रंग का एरिया है, खूनी एरिया, इसका ये तो टीसी हो गया और इसका ये क्या होता है? अबे इसका ये भी तो पता है ना, ये भी तो डब्ल्यू है, ये भी तो. अरे बहुत बढ़िया यार, तुम लोग तो मेरे से पहले ही लिख दे रहे हो. शिवम आदेश छा गए गुरु, सुनते चलो. तो बेटा मेरी बात को ध्यान सुनना, अगर आपको पता है कि आपका जो मटेरियल है, ये जो वर्कपीस है, मान लो ये वर्कपीस एल्यूमिनियम है, आपको एल्यूमिनियम का शियर स्ट्रेस पता है, आपको पता है कि एल्यूमिनियम का शियर स्ट्रेस 200 MPa, आपको पता है कि मशीनिंग करने के बाद ये वाला एरिया कितना, मुझे कितना चिप चाहिए, मुझे कितना छिलका काट के निकालना है, आपको पता है. मान लो ना आपको पता है. अरे तुमको ही तो पता होगा. अबे मशीनिंग करनी है, कहां गया मशीनिंग करनी है, तो तुमको पता होगा ना कितनी जगह की मशीनिंग करनी है, कितना अपने को थिकनेस निकालना है, सब पता होगा तुमको यार. तुम लोग से ज्यादा किसी को पता हो सकता है क्या? सुनते चलना मेरी बात को. सो बेसिकली आई एम ट्राइंग टू से हियर इज कि अगर मेरे को मटेरियलिस्टिक प्रॉपर्टी से टाउ एस पता होता है, इफ आई ऑलरेडी नो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ टाउ एस, आई ऑलरेडी नो व्हाट इज द शियर एरिया कितना होना चाहिए, तो क्या फायदा होगा? फायदा ये होगा कि आई कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ शियर फोर्स. मैं ये शियर फोर्स की वैल्यू कैलकुलेट कर लूंगा, शियर फोर्स क्या है सर? शियर फोर्स तो यहां पे आ रहा है सर, एफ शियर.
अब बेटा अगर ये शियर फोर्स की वैल्यू तुमको पता है, इफ यू नो द वैल्यू ऑफ शियर फोर्स, तब तो इसका ये वाला कंपोनेंट करके आप ये वाली फोर्स भी निकाल लोगे। नहीं समझे? अगर तुमको शियर स्ट्रेस ऑफ द वर्कपीस पता है मटेरियलिस्टिक प्रॉपर्टी से, तुमको शियर एरिया पता है, तो यू कैन कैलकुलेट द शियर फोर्स। अरे यहां पे डायग्राम में समझाऊं क्या? ये देखो, अगर तुमने ये शियर फोर्स निकाल लिया, तब तो ये एंगल फाई जो है, ये फाई एंगल के हेल्प से कटिंग फोर्स निकाल लोगे। अब कटिंग फोर्स निकाल के क्या मिला? अबे सब मिल गया, अबे सब मिल गया। नाउ यू बेसिकली नो एवरीथिंग। सर कहां क्या चाहते? शिव शंकर कुमार क्या कह रहा भाई? सर कहां क्या चाहते? सुनो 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 सुनो, तो भैया अपन क्या बोल रहे हैं? सर अगर आपको कटिंग फोर्स पता चल गया, तब तो मजा आ गया, मजा आ गया। आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस टूल लेना है। इस टूल पे इतना जो आपने कैलकुलेशन किया है कटिंग फोर्स का, उतना ही कटिंग फोर्स लगाना है और बढ़िया एकदम मशीनिंग होने लगेगी, छिलका निकलने लगेगा, चिप निकलने लगेगा। आई होप यू पीपल आर गेटिंग माई पॉइंट, आई होप यू पीपल आर गेटिंग माई पॉइंट। बट माई डियर फ्रेंड्स, यू ऑल आर मेकिंग वन बिग मिस्टेक, यू ऑल आर मेकिंग वन बिग मिस्टेक। अगर मैं ये कटिंग फोर्स निकालना चाहता हूं तो मुझे क्या चाहिए? मैं अगर कटिंग फोर्स निकालना चाहता हूं तो मुझे क्या चाहिए? वॉट आई वॉन्ट। अरे शियर फोर्स तो मैं निकाल लूंगा, शियर स्ट्रेस, शियर एरिया के हेल्प से मैं शियर फोर्स तो निकाल लूंगा। बट इफ आई वॉन्ट टू एस्टिमेट द कटिंग फोर्स, मुझे क्या चाहिए? एग्जैक्टली बेटा, वी नीड द वैल्यू ऑफ फाई। हम लोगों को फाई की वैल्यू चाहिए, हम लोगों को शियर एंगल चाहिए। अब समझ में आ रहा है शियर एंगल का सिग्निफिकेंस? बेटा अगर तुमको शियर एंगल नहीं पता है मशीनिंग से पहले, अभी मशीनिंग करने की बात नहीं की मैंने, अगर तुमको शियर एंगल मशीनिंग से पहले नहीं पता, तो यू विल नॉट बी एबल टू कैलकुलेट द रिक्वायरमेंट ऑफ कटिंग फोर्स। मान लो कि आपका 500 न्यूटन की कटिंग फोर्स से काम चल जाता, आपकी मशीनिंग हो जाती, बट यू आर अप्लाइंग अ कटिंग फोर्स ऑफ 1000 न्यूटन। आप 1000 न्यूटन का कटिंग फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, स्टिल मशीनिंग इज टेकिंग प्लेस, फिर भी मशीनिंग हो जा रही है। जहां पर 500 रुपए खर्च करने से काम चल जाता, वहां पर आप 1000 रुपए खर्च कर रहे हैं, काम चल रहा है। बट दैट इज नॉट व्हाट आई कॉल एज एफिशिएंट मशीनिंग। मैं इसको बिल्कुल भी एफिशिएंट मशीनिंग नहीं कहूंगा। जहां पे 500 न्यूटन का फोर्स लगाने से काम चल जाए, वहां पे 1000 न्यूटन का फोर्स लगाना टोटल बेवकूफी है, मूर्खता है। और बेटा ये 500 न्यूटन के फोर्स के बारे में तो आपको तभी पता चल पाएगा जब आप शियर फोर्स कैलकुलेट कर लेंगे और फिर फाई की वैल्यू आप यूज करके कटिंग फोर्स निकाल लेंगे। जब तक आपके पास ये फाई की वैल्यू नहीं है, अनलेस एंड अंटिल यू हैव द वैल्यू ऑफ फाई, अनलेस एंड अंटिल यू हैव द वैल्यू ऑफ फाई, you will not be able to calculate the correct cutting force. Sir, different thickness के लिए power different होगा but force constant होगा। अरे नहीं यार, क्या बोल रहे हो यार, क्या बोल रहे हो? अबे ये देख, यहां पर समझाया मैंने, ध्यान से देख, ये लिखा मैंने shear area, और shear area को मैंने क्या लिखा है, ये W into T2 लिखा है। shear area क्या लिखा है मैंने? W into T2 मतलब क्या है बे? अबे अगर तुम्हारा थिकनेस चेंज होगा तो शियर एरिया चेंज होगा, शियर एरिया चेंज होगा तो शियर फोर्स चेंज होगा, और बेटा अगर शियर फोर्स चेंज होगा तो कटिंग फोर्स भी तो चेंज होगा। तो कितना मोटा कितना पतला चीप चाहिए उस पर डिपेंड कर रहा है मेरा शियर फोर्स, और अल्टीमेटली शियर फोर्स पे डिपेंड करेगा मेरा कटिंग फोर्स,
और कटिंग फोर्स पे डिपेंड करेगा मेरा पावर, बिकॉज पावर इज फोर्स मल्टीप्लाई बाय वेलोसिटी, पावर इज फोर्स मल्टीप्लाई बाय वेलोसिटी। अच्छा मेरे को ईमानदारी से बताओ, मैं बहुत बोल लिया, अब आप लोग मुझे एकदम ईमानदारी से बताइए प्लीज, विथ ऑल ऑनेस्टी टेल मी हाउ मेनी ऑफ यू हैव अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट, कितने लोगों को भैया ये बात समझ में आ गई है, जल्दी से एकदम सच से बता देना, जिसको नहीं आया है बोल देना नहीं आया है। झमाझम क्लियर सर, क्लियर है पूरा, और बाकी लोग वेर आर अदर्स, आई एम नॉट गेटिंग प्रॉपरली, ऋतिक को नहीं आया, बाकी सबको आ गया है, और बताओ और बताओ। अरे 17-18 लोग क्लास देख रहे हैं, जब मैं समझा रहा था 22-23 लोग देख रहे थे, 6-7 लोग तो ऐसे ही उठ के भाग गए कि अरे सर कहाँ भूल दिए सर आप, सर हम लोगों का सर सब चला गया, सब लुट गए, हम लोग बर्बाद हो गए। 80% क्या होता है भाई, हैं? गेम डाउनलोड हो रहा है क्या कि पिक्चर, 80% डाउनलोड हो गई है। सुनो मेरी बात को ध्यान से, देखो मैं एक जल्दी से समराइज करता हूं, ठीक है ना, जल्दी से समराइज करता हूं। मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि किसी जॉब को अगर आपको मशीन करना है, ये जॉब है मुझे मशीन करना है, मुझे नहीं पता कि यहां से कितना फोर्स लगाना है, मुझे नहीं पता कि 500 रुपए का फोर्स लगाऊं कि 1000 रुपए का फोर्स लगाऊं। मान लो यहां 500 का फोर्स लगना था और मैं यहां पे डायरेक्ट 1000 का फोर्स लगा रहा हूं, मशीन तो हो जाएगी, ज्यादा फोर्स लगाऊंगा तो ये करके निकल ही जाएगा, समझ लो ना मेरी बात को। बट अगर मैं जरा सा दिमाग लगाऊं और मैं अगर मटेरियल के शियर स्ट्रेस के हेल्प से, मटेरियल का शियर स्ट्रेस ना एक मटेरियलिस्टिक प्रॉपर्टी है, पता होता है आपको कि एल्यूमिनियम का शियर स्ट्रेस कितना है, स्टेनलेस स्टील का कितना है, यू बेसिकली नो दिस थिंग्स। तो अगर ये पता है, शियर स्ट्रेस पता है और शियर एरिया भी पता है डब्ल्यू इंटू टी टू से, ये आपका शियर एरिया है, दिस इज योर शियर एरिया, ये आप निकाल सकते हैं। अगर ये आपको पता है, सुनते चलिएगा, सुनते चलिएगा, इसको डब्ल्यू इंटू टी टू लेने के बजाय ना मैं और सिंपल सिखा दूंगा, आगे चलते मैं और अच्छे से बता दूंगा आपको, बिना टी टू की जरूरत के बिना निकल जाएगा शियर एरिया, टी वन अपॉन साइन फाइव करके, उसकी चिंता मत करिए आप। मैं बस इतना बोल रहा हूं कि अगर आप लोग पहले से ही शियर फोर्स निकाल लेते हैं और शियर फोर्स फिर आपको फाई की वैल्यू अगर पहले से पता होगी तो आप कटिंग फोर्स निकाल लेंगे, आपको पहले से ही पता चल जाएगा कि 500 रुपए में काम कर देना है। बेसिकली रितिक इन दिस केस आई एम नॉट सेइंग पैसा वेस्ट, आई एम सेइंग कि पावर वेस्ट। जहां पर 500 न्यूटन के फोर्स से काम होना है वहां पर 1000 न्यूटन का फोर्स क्यों लगाना रे माय डियर मुन्ना, इज इट क्लियर? तो बेटा घूम के हम उसी पॉइंट पर आ गए जहां से हम चले थे, हम घूम के उसी जगह पर लौट चुके हैं। कैसे? अबे इस तरीके से लौट चुके हैं कि मैंने आपसे कहा था कि भैया अगर आपको फाई की वैल्यू निकालनी है, इफ यू वांट टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ फाई, आपको अल्फा चाहिए, ये तो मिल जाएगा टूल ज्योमेट्री से, लेकिन आपको आर भी तो चाहिए जो कि होता है T1 by T2। T1 तो आपको मिल जाएगा लेकिन T2 कहां से लाओगे? अबे T2 करने के लिए तो मशीनिंग करनी पड़ेगी, T2 करने के लिए तो मशीनिंग करनी पड़ेगी, और मशीनिंग 500 रुपए में कर सकता हूं कि नहीं यही पता करने के लिए तो फाई चाहिए था। तो लॉर्ड को बुद्धू घर को आए। अबे अगर फाई की वैल्यू बिना मशीनिंग किए नहीं निकल सकती और मेरे को मशीनिंग करने से पहले कटिंग फोर्स की वैल्यू चाहिए जिसके लिए फाई चाहिए, नहीं समझ रहे हो? फाई की वैल्यू बिना मशीनिंग किए निकल ही नहीं सकती, क्योंकि जब तक मशीनिंग नहीं करूंगा तब तक T2 नहीं मिलेगा, जब तक मशीनिंग नहीं करूंगा तब तक T2 नहीं मिलेगा।
जब तक मशीनिंग नहीं करूंगा T2 नहीं मिलेगा। अबे और T2 तो तभी मिलेगा ना जब मशीनिंग हो जाएगी, और मशीनिंग हो गई तो 500 का फोर्स लगा के किया कि 1000 का फोर्स लगा के किया, अबे बाबा जी का ठुल्लू किसको पता। समझ रहे हो मेरी बात को? समझ रहे हो मेरी बात को? सो माय डियर फ्रेंड्स, लिसन टू मी। देखो ध्यान से सुनो, देखो एकदम अबे नोट करके लिखवा दे रहा हूं, देखो ध्यान से देखो, तुम लोग कॉपी में अपने लिख लेना, बाद में बोलना सर ने नहीं बताया था। गाइस, द अबव रिलेशन कैन बी यूज्ड ओनली व्हेन एक्चुअल मशीनिंग ऑपरेशन इज परफॉर्म्ड, बिकॉज देन ओनली वी कैन हैव द एक्चुअल वैल्यू ऑफ T2। ये जो ऊपर वाली रिलेशन है tan phi is equal to r cos alpha by 1 minus r sin alpha, इस रिलेशन का इस्तेमाल तभी कर सकते हैं जब मशीनिंग हो रही है एंड वी हैव द एक्चुअल वैल्यू ऑफ T2, वी हैव द एक्चुअल वैल्यू ऑफ T2। लेकिन दिक्कत क्या है सर? दिक्कत ये है कि जब मैं फोर्सेस का एस्टिमेशन करता हूं मशीनिंग से पहले, we need the value of phi and the above equation gives the exact value of phi. Important point, suno, important point. In order to use the above relation, one should know the chip thickness T2, and there is no theoretical relation available to calculate the value of T2. मतलब समझे, अबे T2 को calculate करने का कोई relation नहीं है। हम लोग कुछ भी जुगाड़ व्यवस्था करके T2 नहीं निकाल सकते। मतलब क्या, अगर मशीनिंग नहीं हुई है तो आप phi की एग्जैक्ट वैल्यू नहीं निकाल सकते। इफ मशीनिंग हैज नॉट टेकन प्लेस, यू विल नॉट बी एबल टू फाइंड द एग्जैक्ट वैल्यू ऑफ phi। तो क्या करें, फोर्सेस को एस्टिमेट ना करें, पता ना करें कि 500 रुपए का फोर्स लगेगा कि 1000 रुपए का फोर्स लगेगा, पैसा बर्बाद करते रहे ऐसा ऐसा। नहीं, कुछ तो करना पड़ेगा ना, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, तो सुनो माय डियर मुन्ना। सो टू एस्टिमेट द फोर्सेस, phi मस्ट बी नोन, विच कैन बी कैलकुलेटेड बाय शियर एंगल रिलेशन सच एज अर्नस्ट मर्चेंट रिलेशन, स्टेपलर रिलेशन, ली शिफलर रिलेशन एटसेट्रा। अब ये रिलेशन क्या होते हैं पढ़ेंगे भाई, सब पढ़ाएगा तुमको ये थानोस। तुम लोगों को चिंता करने का जरूरत नहीं है रे बाबा। फोर्सेस को इंक्रीज करेंगे अंटिल चिप फॉर्मेशन हो। बेटा सैन्यूल, बेटा इस तरीके का जो सेटअप है ना, दैट विल बी अ वेरी कॉस्टली सेटअप। सेंसर्स लगाने पड़ेंगे, वो सेंसर सेंस करेंगे, फिर आपको एक ऐसा डिवाइस लगाना पड़ेगा जो अपनी पावर कैपेसिटी बढ़ा सकता है। जनरली लेथ मशीन जो होती है उसमें एक मोटर होता है और दो या एक दो तीन स्पीड का गियर बॉक्स होता है। आप कितना बढ़ाओगे, कैसे वो धीरे धीरे इंक्रीज करोगे? इंसान थोड़ी है कि सेंस कर रहा है कि कितना जोर लगाना है और उस हिसाब से ताकत बढ़ा रहा है, ऐसा नहीं होता। जब आप एक मशीनिंग सिस्टम बनाओगे जहां पे कटिंग होती है, तो वहां पर आपको एक मोटर लगाना पड़ेगा जो कि एक कांस्टेंट पावर सप्लाइंग डिवाइस है। वो या तो 500 रुपए निकालेगा या 1000 रुपए निकालेगा। समझ रहे हो मेरी बात को? तो भैया ये जो शियर एंगल रिलेशन टॉपिक है जो हम लोग आगे चल के पढ़ेंगे, वी विल अंडरस्टैंड अबाउट दीज टॉपिक्स व्हेन वी विल प्रोसीड इन दिस चैप्टर। समझ रहे हो ना मेरी बात को माय डियर मुन्ना? मेरी बात को एकदम ध्यान से सुनना माय डियर मुन्ना, मेरी बात को एकदम ध्यान से सुनना। ठीक है, थक गया यार मैं, आई एम फीलिंग एग्जॉस्टेड। Just one second.
चलिए। सो नाउ गाइस आई थिंक आई विल एंड द लेक्चर हियर ओनली। मैं लेक्चर यहीं पे एंड करता हूँ एंड वी विल कंटिन्यू टुमारो। ठीक है, आई एम नॉट फीलिंग वेल, एक्चुअली आई एम हैविंग वेरी हाई फीवर एंड नॉट फीलिंग दैट वेल, सो आई विल बी एंडिंग द लेक्चर हियर ओनली। बट लेट मी जस्ट शो यू दैट आई हैव प्रिपेयर्ड द एंटायर स्लाइड विच इज गुड इनफ फॉर लाइक टू मोर क्लासेस। So it is not like that I am not prepared or anything. I am just ending the lecture because I do not have the energy to continue. Hai na? So I hope up until this point everything is pretty clear. I will share this PDF on my Telegram channel so that you all can prepare your notes. And I will be seeing you all tomorrow at the same time. Hai na? Same jagah pe milenge. और आज मॉर्निंग में इंडस्ट्रियल का लेक्चर नहीं हो पाया, बट टुमारो मॉर्निंग 11 AM वी विल डेफिनेटली हैव द लेक्चर ऑफ इंडस्ट्रियल। इंडस्ट्रियल का लेक्चर जो है वो कल सुबह होगा। सो गाइस, अनअकैडमी ने अपनी गेट और एसएससी जेईई की टेस्ट सीरीज जो है वो बिल्कुल फ्री कर दी है। जस्ट यूज द रेफरल कोड MMM10 और ये टेस्ट सीरीज जो है इसको आप कंप्लीटली फ्री में अवेल कर पाएंगे। इफ यू वॉन्ट यू कैन गो फॉर द अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन विच हैज लाइव क्लासेस, क्रैश कोर्सेस, weekly test, doubt solving sessions, English Hindi batches as well as rank improvement batches. If you want, you can go even further, you can take the Iconic subscription which has all the benefits of Plus, and along with that an academy will be giving you a personal coach who will help plan your study sessions, who will provide study booster sessions to you, who will be personally analyzing your test series, and an academy will be giving you the preparatory study material. हाँ ऋतिक, मैं पीडीएफ एनोटेशन के साथ अपलोड कर दूंगा। ठीक है, सो दीज आर द सब्सक्रिप्शन फीस ऑफ प्लस सब्सक्रिप्शन, एंड इफ यू विल यूज द रेफरल कोड MMM10 इट विल फेच यू अ डिस्काउंट ऑफ 10% इंस्टेंटली। 10% का डिस्काउंट आपको इंस्टेंटली मिल जाएगा। एंड यू कैन फर्दर गो एंड टेक द आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन जहां पर आपको सेम बेनिफिट्स मिल जाएंगे, 10% डिस्काउंट using the code MMM10. MMM10 code use karne se aapko same discount mil jayega. So guys, with that note I will be signing off today. Thank you all for watching this video. Please like, share and subscribe, and don't forget to press the notification icon. I will see you all tomorrow at the same time, 9:15 PM on YouTube, and in the morning at 11 AM with Industrial Engineering and Operations Research. So bye bye, take care.